पाए और अपनी प्रतिभा न दिखा पाए उनको मैं लगातार 2003 से फ्री ऑफ कॉस्ट भारत के कोने कोने में खिलवाता हूँ गांधीनगर ही नहीं मैंने भारत के समग्र कोने में चाहे वो पंजाब हो मुंबई हो महाराष्ट्र तो हो है, हैदराबाद हो मैंने सब जगह खिलवाया है और आज का मेरा प्रयोजन ये है कि आज हमारे देश के अंदर मैं वाकई जो प्रधानमंत्री जी के विषय में भी जो राजू भाई जी ने बोला वाकई इंस्पायर करने वाली चीज़ है कि सत्तर साल के बाद लोग जीना की उम्मीद छोड़ देते हैं चौहत्तर के बाद वो देश को संभाल रहे संसार को संभाल रहे हैं और इस स्वास्थ्य का वो परिचय दे रहे हैं तो इसीलिए मैंने वर्ल्ड हेल्थ डे विश्व स्वास्थ्य दिवस के उपलक्ष्य में ये प्रोग्राम रखा है क्योंकि अगर एक लता जी की बात याद आती है जो आखिरी समय पर जो उन्होंने कही थी कि मेरे पास आज अच्छा खाना है लेकिन मैं खा नहीं सकती मेरे पास बड़ी से बड़ी गाड़ियाँ हैं लेकिन मैं चल नहीं सकती मेरे पास इतना बड़ा घर है लेकिन उसे किसी कोने में मैं जा नहीं सकती तो स्वास्थ्य नहीं है तो कुछ नहीं है लता जी ने आखिरी समय में कहा था उनके पास सब कुछ था थी दौलत थी तो हेल्थ सबसे बड़ी चीज है हेल्थ इज़ तो मैं चाहता हूँ लोग खेले अपने हेल्थ पर ध्यान दें और एक चीज और बोलूंगा अपनी अंतरात्मा से जो चीजें आपके हेल्थ को नुकसान पहुंचाती हैं वो स्वयं छोड़ दें और हेल्थ के प्रति जागरूक हो यही मेरा मैसेज है खेलो इंडिया जीतो इंडिया और पूरे विश्व में मैसेज जाए यहाँ पर सब निःशुल्क खेल है हर खिलाड़ियों को एक मैं चाहता हूँ निःशुल्क प्लेटफॉर्म मिले वॉलीबॉल में क्रिकेट में दर एक खेल में इसलिए थैंक यू और मेरे साथ भावना बहन भावे जी हैं मेरा नाम जनक ठक्कर से सबसे पहला तो राकेश पांडे ने स्पोर्ट्स ऑफ इंडिया ने જે આ આયોજન કર્યું છે એ બદલ રાકેશ પાંડેને ખૂબ ખૂબ શુભકામનાઓ આપું છું અને જેમ આપણા મોદી સાહેબ ફિટ ઇન્ડિયા દેશ માટે એક મુવમેન્ટ ચલાય છે તો એક ફિટનેસ માટે લોકોમાં વધારે વધારે લોકો પાર્ટિસિપેટ કરે એક સ્પોર્ટ્સમેન સ્પિરિટ લોકોમાં જાગૃત થાય અને તમામ વિજેતાઓ જે તમામ પ્લેયર્સ પાર્ટિસિપેન્ટ્સ છે એ તમામ લોકો બહુ જ સારી રીતે આ ગેમ રમે અને આજની આ એક સેલિબ્રિટી લીગ એટલે એક ફ્રેન્ડલી મેચનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે મારી અને અરવિંદ વેગડા વચ્ચે તો બહુ જ મજા આવશે આજે રમવાની અને તમામ પાર્ટિસિપેન્ટ્સ હું ખૂબ ખૂબ શુભકામનાઓ પાઠવું છું રાકેશ પાંડેને પણ